Good morning students. Today we are going to read this chapter. ये हमारा रिमेनिंग चैप्टर है. आज हम इस चैप्टर को रीड करेंगे. ये चैप्टर हम पहले भी रीड कर चुके हैं, चैप्टर 6. आज हम इसको कंप्लीट कर लेंगे. यस, लेट्स स्टार्ट. दिस साइड. हार्मफुल इंसेक्ट्स. Some insects bite or sting. They can cause pain. Some are even carriers of disease. कुछ इंसेक्ट जो होते हैं वो हमें काट खाते हैं और कुछ हमें डंक भी मारते हैं. जैसे ततैया वगैरह होते हैं ये हमें डंक मार जाते हैं, और मधुमक्खी जैसे होती है वो भी. दे कैन कॉज पेन, जिससे हमें बहुत ही ज़्यादा पेन होता है, दर्द होता है, और इनसे हमें कुछ बीमारियां या डिजीज़ भी होती हैं. मॉस्किटोज बाइट एंड स्प्रेड डिजीज़ लाइक मलेरिया एंड डेंगू. जिसमें से मॉस्किटोज जो होते हैं, मच्छर जो होते हैं, वो बीमारियां फैलाते हैं. कौन कौन सी डिजीज़ फैलाते हैं? वो मलेरिया और डेंगू. ये दोनों ही मॉस्किटोज से के काटने पर होती हैं. नेक्स्ट है हाउस फ्लाइज सिट ऑन गार्बेज एंड रूटन फूड. जो हाउस फ्लाइज होती हैं, घर में जो मक्खियाँ होती हैं, वो कचरे पर और सड़े हुए खाने पर, खराब खाने पर सिट हो जाती है, यानी बैठ जाती हैं. जम्स स्टिक ऑन दियर फीट, और जम्स उनके पैरों पर चिपक जाते हैं. दे गेट ट्रांसफर टू फूड आइटम्स, और वो फूड जो हमारे खाने के फूड आइटम्स हैं वहाँ तक पहुँच जाते हैं. व्हेन द हाउस फ्लाइज सिट ऑन देम, जब हाउस फ्लाइज उन पर बैठ जाती है, दिस कंटिनेंट मेक डर्टी द फूड, जिससे हमारा जो खाने वाला भोजन है वो हमारा खराब हो जाता है. द जम्स कैन कॉज डिजीज लाइक कोलेरा एंड डिसेंट्री. इन जम्स से हमें कुछ बीमारियां होती हैं, जैसे कोलेरा और डिसेंट्री. ये दोनों बीमारियां पानी से और दूषित भोजन से, खराब खाने से फैलती हैं. जो हमारा कॉन्टेमिनेटेड फूड है उसको खाने से होती हैं. व्हेन वी ईट द कॉन्टेमिनेटेड फूड, जब हम इनको खाते हैं तो हमें वो बीमारियां हो जाती हैं. टर्माइट्स फूड ऑन वुड एंड डैमेज फर्नीचर, डोर्स एंड अदर वुडन आइटम्स. जैसे दीमक जो होती है, टर्माइट्स मीन दीमक, वो क्या करती है? हमारे फर्नीचर को ख़राब कर देती हैं. जैसे लकड़ी वगैरह में लग जाती है, फर्नीचर पे लग जाती है, हमारा फर्नीचर बिल्कुल डैमेज हो जाता है. डोर्स यानी दरवाजे भी ख़राब हो जाते हैं. एंड अदर वुडन आइटम्स, जो भी लकड़ी के जो भी और आइटम्स है वो भी ख़राब हो जाते हैं अगर दीमक उनमें लग जाती है. बग्स, वैस एंड लाइस बाइटस. जो बग्स होते हैं, जो कुछ ये भी कुछ कीड़े होते हैं, और ततैया वगैरह जो होते हैं, लाइस मीन्स जुएं, ये भी हमें अगर काट जाती हैं तो इनसे हमें ईचिंग हो जाती है पूरी बॉडी में. एंड रेडनेस ऑफ द स्किन, और पूरी स्किन जो हमारी रेड हो जाती है. नेक्स्ट है लोकेट्स ईट फुली ग्रोन क्रॉप्स एंड डैमेज देम. और जो क्रॉप्स यानी जो हमारी फसल होती है, ठीक है, जो भी फील्ड में लगी हुई होती है, उन पर अगर लोकेट्स यानी टिड्डे वगैरह बैठ जाते हैं तो वो उस पूरी फसल को ख़राब कर देते हैं. एंड डैमेज डैम, उनको पूरी फसल को ख़राब कर देते हैं और फसल हमारी बिल्कुल ख़राब हो जाती है. नेक्स्ट पॉइंट हमारा यूजफुल इंसेक्ट्स. फर्स्ट ऑफ ऑल वी रीड हार्मफुल इंसेक्ट्स. नेक्स्ट यूजफुल इंसेक्ट. अब हम रीड करेंगे कि हमारे उपयोगी जो कीड़े हैं वो क्या करते हैं, वो किस तरीके से हमारी हेल्प करते हैं. इंसेक्ट्स लाइक हनी बी सक नेक्टर फ्रॉम फ्लावर्स. कुछ इंसेक्ट ऐसे भी होते हैं जैसे हनी बी यानी मधुमक्खी, वो क्या करती हैं? फ्लावर्स से नेक्टर को ले लेती हैं, चूस लेती हैं. दे मेक हनी विद दिस नेक्टर. वे इस नेक्टर से, फ्लावर में से जो नेक्टर यानी उसका फ्लावर का जो रस चूसती हैं, उससे वो हनी बनाती हैं यानी शहद बनाती हैं. वी यूज़ हनी फॉर सेवरल पर्पस. और ये शहद जो है वो हमारे फूड आइटम्स में यानी हमारे खाने में काम आता है. बहुत सारे पर्पस के लिए वो काम आता है. बहुत सारे काम हमारे कर सकते हैं मुझसे. बटरफ्लाइज, बम्बल बीज एंड some other insects help in the transfer of pollen grains from one flower to another. बटरफ्लाइज जो होती हैं, तितलियां, और बम्बल बीज यानी भंवरा, जिसको हम कह सकते हैं काले रंग का होता है, ये दोनों ही क्या करती हैं? फ्लावर पर बैठती हैं. फ्लावर पे से क्या करती हैं? ये उनके पोलन ग्रेन्स, जो भी उनके परागकण होते हैं, वो एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाती हैं यानी ट्रांसफ़र करती हैं.
जिससे क्या होता है, वही फ्लावर दूसरी जगह पर भी आ जाता है, उग जाता है, मतलब उसका फ्लावर का पेड़ भी। ठीक है, नेक्स्ट है वी गेट सिल्क फ्रॉम द कुकन ऑफ द सिल्क वर्म। सिल्क वर्म सब जानते होंगे, सिल्क वर्म जो सिल्क के कीड़े होते हैं ना, सिल्क के कीड़े, उसे हम सिल्क वर्म कहते हैं। उनसे वो क्या करते हैं, उन कीड़ों से ही हमें सिल्क मिलता है। सिल्क से हम साड़ियाँ, सिल्क से जो भी साड़ियाँ बनती है सिल्क की, वो सिल्क वर्म से ही बनती हैं। और सिल्क के जो कीड़े होते हैं वो बड़े बड़े पत्ते होते हैं, उन पर ही पाले जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है स्पाइडर्स, यानी मकड़ी। सबके घरों में रहती हैं मकड़ियाँ। स्पाइडर्स आर नाइदर इंसेक्ट और नॉर वर्म्स। जो स्पाइडर्स है यानी मकड़ियाँ हैं जो हमें घर में दिखाई देती हैं, वो ना तो इंसेक्ट कहलाती हैं, ना ही वो वर्म्स होती हैं। क्योंकि इसका भी एक कारण है, दे हैव 8 legs while insect have only 6 legs। इनके क्या होती है, स्पाइडर्स के 8 legs होती हैं, 8 टांगे होती हैं, जबकि जो भी इंसेक्ट हमने आज तक अभी तक मैंने आपको बताए हैं उन सब में 6 legs होती हैं। तो इनमें डिफरेंस ये हो गया, इसलिए ना तो ये इंसेक्ट कहला सकती है, ना ही ये वर्म्स कहला सकती हैं। Their body is divided into 2 parts। इनकी बॉडी 2 parts में डिवाइड होती है। They spin webs to catch insects and eat them। ये क्या करती हैं, एक वेब्स बनाती है अपने चारों ओर, और उसमें एक वेब्स बनाती है, जाला बना लेती हैं, जिससे वो क्या करती हैं, इंसेक्ट्स को पकड़ती हैं और उन्हें खा लेती हैं। ए स्पाइडर स्पाइन्स इट्स वेब विद ए स्पेशल लिक्विड। उनके मुंह से एक स्पेशल लिक्विड निकलता है, कुछ लार से निकलती है, जिससे वो अपना जाला बनाती हैं। दैट बिकम्स ए थिन एंड स्ट्रॉन्ग थ्रेड। जिससे कि पतला सा और एक मजबूत सा थ्रेड यानी धागा बन जाता है, जिससे वो जाल बनता है। नेक्स्ट है वर्म्स यानी कीड़े। ठीक है, वर्म्स आर टाइनी एनिमल्स। बहुत ही टाइनी, बहुत ही स्मॉल, छोटे छोटे एनिमल्स होते हैं ये, यानी कीड़े होते हैं। विद लॉन्ग ट्यूब लाइक बॉडीज। इनकी जो बॉडी होती है ट्यूब लाइक होती है। ट्यूब मीन्स बहुत ही पतली सी होती है, जैसे कोई ट्यूब है हमारे पास। ठीक है, दैट हेल्प देम टू मूव। जिससे चल सकते हैं, जिससे इनको चलने में हेल्प मिलती है। दे कैन नॉट फ्लाई। ये उड़ नहीं सकते। ये जो कीड़े हैं, जैसे कैटरपिलर दिखाया गया है इसमें, पत्ते पर बैठा हुआ है, ये उड़ नहीं सकते हैं। दे कैन ओनली क्रीप, क्रॉल और रिगल। ये केवल चल सकते हैं, रेंग सकते हैं। ठीक है, कैटरपिलर, सेंटीपैड्स एंड मिलीपैड्स। जो कैटरपिलर होता है ये ग्रीन कलर का होता है, पत्तों पर रहता है, पेड़ों पर पाया जाता है। सेंटीपैड्स यानी कनखजूरा, ये भी एक पतला सा कीड़ा होता है काले रंग का, जिसके दे हैव मैनी लेग्स। इनकी बहुत सारी टांगे होती हैं। एंड मिलीपैड्स, ये भी एक तरह का कीड़ा होता है। आर वर्म्स दैट हैव मैनी लेग्स। बहुत ज़्यादा टांगे होती हैं, मैनी लेग्स। कैटरपिलर्स आर द यंग वंस ऑफ बटरफ्लाइज। कैटरपिलर्स क्या होता है, बटरफ्लाइज का यंग, यानी उसका बच्चा होता है कैटरपिलर। ठीक है, बटरफ्लाइज का। ठीक है, उनका बेबी होता है, यानी तितली का बच्चा। दे फीड ऑन ग्रीन लीव्स एंड लिव ऑन प्लांट्स। दे फीड ऑन ग्रीन लीव्स एंड लिव ऑन प्लांट। ये क्या करते हैं, हरे पत्ते खाते हैं और उन्हीं पर प्लांट्स पर रहते हैं। ये हमारा पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आपको इस चैप्टर को जो पार्ट मैंने आज रीड कराया उसे आपको रीड करना है एंड लर्न करना है। ओके, थैंक यू।